सो गाइस, आज का मौसम संडे है। संडे के दिन आज का मौसम काफ़ी बेस्ट है गाइस। तो उन्हें आज रही जिम की छुट्टियां, ठीक है, जिम की छुट्टी। तो आज हम घर पर रहने वाले हैं सारे के सारा दिन, कोई काम ना कोई, सिर्फ आराम है आज, ठीक है गाइस। आपको करना पड़ेगा हमारी वीडियो को लाइक, इसीलिए तो। और आगे की बात की जाए गाइस, चेस्ट मैं तुम्हारी कपड़ा खोल दूंगा। सो गाइस, ये रही हमारी बॉडी इस तरीके से कुछ दिखती हुई। मेरा दोस्त जिगरी यार है।